हेलो फ्रेंड्स, गाड़ी सुमो गोल्ड। और आज की वीडियो बहुत ही सिंपल और बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम। कई बार ऐसा होता है कि बड़ी प्रॉब्लम का छोटा सा सोल्यूशन होता है, वही दो प्रॉब्लम है। बड़ी प्रॉब्लम है, इरिटेट बहुत करती है, परेशान बहुत करती है, लेकिन छोटा सा सोल्यूशन है। सोल्यूशन देखेंगे तो आपको लगेगा कि काश ये पहले ऐसा पता होता तो ये चीज़ हम खुद ही कर लेते। कोशिश करूंगा इस वीडियो को शॉर्ट टू शॉर्ट बनाने का, ताकि आपका टाइम भी कम वेस्ट हो। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं वीडियो। प्रॉब्लम नंबर 1। पहली प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पे मैंने डाली है, यहाँ घुमाया, लॉक अनलॉक कुछ भी काम नहीं करता, इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। और प्रॉब्लम नंबर 2 वो क्या है, नॉइज सुन रहे हैं, जब भी दरवाजा बंद करते हैं, गाड़ी चलती है, इंजन का वाइब्रेशन होता है तो ये खड़खड़ाहट की आवाज़ आती है। तो ये सारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकलेगा इस डोर से। और उसके लिए सबसे पहले हमको करना होगा ये डोर कवर रिमूव। डोर कवर कैसे लगा होता है, सिंपल, इस तरह के कुछ बटन्स होते हैं प्लास्टिक के, यहाँ पे ये दिख रहे होंगे आपको अंदर। इन बटन्स को अनलॉक करना है, 2 स्क्रू ये खोलने हैं और 1 स्क्रू ये खोलना है। ये खोल के एक बार ये कवर हटाता हूँ, फिर तीनों प्रॉब्लम की जड़ दिखाता हूँ आपको। तीनों प्रॉब्लम है कहाँ, ये स्क्रू, सिंपल ये कवर यहाँ से कर दूंगा बाहर। बस ये 2 स्क्रू जो हमारे हैंडल वाले हैं, सॉरी यहाँ पे 10 mm का बोल्ट लगा हुआ है, ये अलग से लगा हुआ है। एक्चुअल में जो बोल्ट आते हैं वो इस तरह के होते हैं। इसको खोलेंगे हम 10 mm के सॉकेट से। ये एक अंदर से निकला है, ये एक निकला है। हैंडल में एक पेच और एक ये बोल्ट लगा हुआ है। दोनों चीज़ें अंदर रख देता हूँ। अब सिंपल लॉक, बाकी लॉक इसके पहले ही हटे हुए हैं, कुछ हटे हैं कुछ टूटे हैं। पैनल पूरा हट गया। अब हटने के बाद देखते हैं प्रॉब्लम। प्रॉब्लम नंबर 1 थी आवाज़। आवाज़ कहाँ से है, एक तो ये कनेक्टर आवाज़ कर रहे हैं। प्रॉब्लम नंबर 2, लॉक और अनलॉक नहीं हो रहा था, वो एक बार मैं दिखाता हूँ आपको। पहले की इंसर्ट करता हूँ इधर, इस तरफ की लगाई मैंने ये, और अब की घुमाऊंगा, ये इधर इधर पूरा घूम रहा है। लेकिन एक चीज़ आपको दिखाऊं, इसमें प्रॉब्लम नंबर 2 कितनी छोटी सी है। ये देख रहे हैं, ये रॉड, बस सिंपल ये रॉड है प्रॉब्लम नंबर 2 की जड़। ये जो लॉक दिख रहा है यहाँ पे इसको कनेक्ट होना चाहिए, बस इसको लगा देंगे और ये प्रॉब्लम जो लॉक वाली थी ये तो सॉल्व हो जाएगी। दूसरी प्रॉब्लम आवाज़ वाली, वो भी यहीं पे सॉल्व हो गई कि आवाज़ इसकी है, इसको हम ख़त्म कर देंगे। अब ये देखिए, ये लगा दिया मैंने इसको। और अब देखो, मैं यहाँ से लॉक करता हूँ, लॉक यहाँ तक देखना, अनलॉक, सॉरी ये अब लॉक हुआ, अनलॉक हुआ, लॉक अनलॉक। तो अभी एक प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गई हमारी, ये वाली। कितना छोटा सा काम था, लेकिन परेशानी बहुत ज़्यादा होती। खोल के देख लिया तो समझ में आ गया कि हाँ यहीं से प्रॉब्लम थी। और दूसरी प्रॉब्लम आवाज़ की, तो वो आवाज़ कर रहे हैं हमारे ये मोस्टली कनेक्टर्स, ये टकरा रहे थे यहाँ पे। इनको बस हमको केबल टाई से यहाँ पे टाइट करना है, बस सिंपल टाइट कर देंगे, आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। और चाहेंगे तो कुछ फोम का टुकड़ा वगैरह लगा सकते हैं। तो अभी फाइनली मैंने ये कवर लगा दिया, हैंडल लगा दिया, और ये जो कैप हमने हटाई थी ये भी लगा दिया। लॉक का भी सेट कर दिया, जो आवाज़ पहले आ रही थी वो अब नहीं आ रही है। और दूसरी चीज़, लॉक किया और ये की लॉक, अनलॉक। कहने का मतलब ये है कि छोटी सी एक प्रॉब्लम थी, लेकिन इरिटेट कितना कर रही थी। एक वो साउंड, दूसरा ये लॉक नहीं होना, तो कभी भी गाड़ी खुली छोड़ के जानी पड़ती। फिलहाल ये दोनों प्रॉब्लम हमने यहाँ पे सॉल्व कर ली।
छोटी सी वीडियो में मेहनत काफ़ी की थी मैंने आपको दिखाने के लिए, समझाने के लिए। मकसद सिर्फ इतना ही सा था कि आपको अवेयर कर पाऊँ। ये छोटी मोटी चीज़ें हम लोग DIY कर सकते हैं। अच्छा नहीं भी कर सकते तो कम से कम मालूम होगा, तो उन चीज़ों के लिए कभी एक्स्ट्रा पैसे नहीं देने पड़ेंगे। वीडियो अगर अच्छी लगी हो और मेरी कोशिश से खुश हो तो ज़रूर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और मन में अभी भी कुछ सवाल रह गया हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, या फिर अगर चाहें तो इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।